दोस्तों ये है वीरेंद्र सक्सेना जी, बॉलीवुड के जाने माने एक्टर। हर सुबह एक मैना इनके घर पर आती है, पर हैरानी की बात यह है कि ना तो वो पाली हुई है ना पिंजरे में है, फिर भी आती है, बोलती है और मानो उनसे बातें करती है। न जाने क्या रिश्ता है इन दोनों के बीच, इंसान और पक्षी के बीच ऐसा लगाव। शायद यही है असली प्रेम, जहाँ ना कोई बंधन है ना कोई लालच, बस आत्मा से आत्मा का मिलन। चलिए आइए इनके प्यार की एक झलक करीब से देखते हैं। ऐसे देख के मुंह खोलो, तभी तो मुझे पता लगा तुम भूख लगी तुमको। हाँ खोलो, ऐसे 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 बोलो। बहुत चिड़चिड़ा रही हो, चिड़चिड़ा मत। चलो ठीक है, देता हूँ। नीचे उतर और नीचे आओ, यहाँ यहाँ आओ ना। नीचे नीचे आओ, ये आ जाओ। चलो खाओ।